हेलो दोस्तों, जेसन सर्विस में आप लोगों का स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो गाइज़ आज टेस्टिंग करेंगे आहूजा का 2000 वाट का स्पीकर, जो कि 3 एम्पलीफायर रहेगा। गाइज़ 3 एम्पलीफायर में कौन सा एम्पलीफायर आप लोगों को पसंद आया तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और इस वीडियो का मज़ा लेने के लिए गाइज़ आप लोग लास्ट तक बने रहिए। तो गाइज़ देखेंगे कि तीनों एम्पलीफायर कौन कौन सा है, जो कि ऑडियोटोन 89,000 रहेगा और ATI प्रो का 10,000 प्लस और NX ऑडियो का 2801। तो गाइस ये तीनों एम्पलीफायर आज टेस्टिंग करेंगे और आप लोग बताइएगा कि कौन सा एम्पलीफायर अच्छा बजा। ठीक है ना गाइस? तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो गाइस पहले जान लेते हैं ये स्पीकर का थोड़ा सा स्पेसिफिकेशन। तो जैसे कि आप लोग गाइस देख सकते हैं, यहाँ पर एक आहूजा का स्पीकर है जो कि 2000 वाट में है और 18 इंच का है। गाइस इसका इम्पीडेंस है 8 ओम, सेंसिटिविटी 98 dB और मैग्नेट वेट है इसका 9.4 kg, यानी कि 9 kg 400 ग्राम। और फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आप लोग देख सकते हैं 40 हर्ट्ज तक है। तो यानी कि यहाँ पर ये स्पीकर में बहुत ही डीप बेस मिलेगा गाइज। तो चलिए पहले देखते हैं NX ऑडियो 2801 का साउंड टेस्टिंग। शुरुआत है डीजे शगुन की। आगे बहुत कुछ सुनने को मिलेगा आप सब। अब देखते हैं गाइज ATI प्रो 10,000 प्लस, जो कि TDN मॉडल में आता है गाइज। ठीक है ना? तो आप लोग हेडफोन लगा लीजिए। तो गाइज़ कैसा लगा आप लोगों को? अब चलते हैं ऑडियोटोन AD9000 की तरफ। तो आप लोग हेडफोन लगा लीजिए। जाने मन इश्क की उम्मीद ना कर। तो गाइज़ कैसा लगा आप लोगों को टेस्टिंग वीडियो, और कौन सा एम्पलीफायर का प्रेशर, वाइब्रेशन, पंच अच्छा लगा आप लोगों को कमेंट करके बताइएगा। और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।